कार्डियक साइकिल। अब ध्यान दीजिए, कार्डियक साइकिल क्या होता है। जैसे हम लोग हार्ट पढ़े थे, तो हार्ट में हम लोगों ने देखा कि भैया दो पार्ट है। एक पार्ट को हम लोग कहते हैं आर्ट्रियम और दूसरे को हम लोग क्या कहते हैं, वेंट्रिकल। क्लियर। ये अपर पार्ट जो है उसका नाम क्या है, आर्ट्रियम, और नीचे वाला जो पार्ट इसका नाम है वेंट्रिकल। इतना तो पता है ना, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, यह अपर पार्ट जो है इसका नाम आर्ट्रियम है और लोअर पार्ट का नाम क्या है, वेंट्रिकल है। तो बताइए, अब यहां पर हम लोग पढ़े कार्डियक साइकिल। क्या पढ़े, कार्डियक साइकिल, जिसको हिंदी में कहते हैं हृदय चक्र। ठीक है। अब आप जानते हो कि पूरे हृदय जो है, पूरा हार्ट जो है, वह 72 से 75 बार एक मिनट में क्या होता है, भैया धड़कता है ना। तो ये धड़कन है ना, एक धड़कन, दो धड़कन, तीन धड़कन, चार धड़कन, जो धड़कन है, जो उसका फूलना और पिचकना है या उसका फैलना और सिकुड़ना है, इसी को हम लोग कहते हैं कार्डियक साइकिल। यानी अगर आपका हार्ट एक बार फूला फिर पिचका, फिर फूला फिर पिचका, तो एक बार फूला और एक बार क्या हुआ, पिचका, इन दोनों को मिलाकर हम लोग कहते हैं कार्डियक साइकिल यानी हृदय चक्र। कि आपका जो हृदय है, यानी एक हार्ट बीट में, एक हृदय स्पंदन में आपका जो हृदय है वह कितनी बार फूल रहा है, कितनी बार पचक रहा है, कौन सा पार्ट फूल रहा है, कौन सा पार्ट पचक रहा है, या कहिए कौन सा भाग जो है सिकुड़ रहा है और कौन सा क्या फैल रहा है, ये सारी चीजें हम लोग इसमें पढ़ेंगे भैया, इसी कार्डियक साइकिल में। तो कार्डियक साइकिल क्या है, पहले ये बात समझ में आई कि आपका जो हृदय स्पंदन है, हार्ट बीट है, उसमें हृदय एक बार क्या होता है भैया, सिकुड़ता है, फिर दूसरी बार क्या होता है, फैलता है। तो यह जो एक बार कंट्रैक्शन है, किसका मतलब कह सकते हैं, एक बार जो इसका सिकुड़न है और एक बार क्या इसका फैलाव है, या हम ये कह दे सिकुड़ने को हम लोग कहते हैं, ध्यान देना, सिकुड़ने को हम लोग कहते हैं सिस्टोल। क्या कहते हैं, सिस्टोल। अगर हम बात करें कि हार्ट का ये पार्ट सिस्टोल कर रहा है, इसका मतलब सिकुड़ रहा है, तो वो नाम ही है सिस्टोल। तो जहां पर आपको बोलने में चीजें, आपकी माउथ सिकुड़ रहा है, बगल कैविटी सिकुड़ रही है, उसे कहेंगे, उस वाले पर समझिए कि वहां पर हार्ट भी क्या होगा, सिकुड़ेगा, यानी वह पार्ट क्या हो जाएगा, सिस्टोल। लोग एक बात, दूसरा जो बात आता है, जो फैलने वाली बात आती है, उसका नाम होता है डायस्टोल। क्या होता है, डायस्टोल। तो देखिए, डायस्टोल बोलने में क्या हो रहा है, आपका जो बगल कैविटी उसको ज्यादा प्रेशर लगाना, ओपन हो रहा है, इसलिए कहेंगे डायस्टोल। ऐसे याद होगा, नहीं बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है, आप बाद में जाकर ना कंफ्यूज हो गए कि किसमें सिकुड़ेगा किसमें फैलेगा, याद आएगा सिस्टोल डायस्टोल, ये चीजें कंफ्यूजन हो जाती हैं। इसलिए बता दे रहे हैं, इस बात को ध्यान देना कि जिसको बोलने पर आपका बगल के मतलब जो टंग वाला पोर्शन, जो माउथ है, वो सिकुड़ेगा, वो क्या हो जाएगा, सिस्टोल। तो सिस्टोल मतलब सिकुड़ना, और डायस्टोल मतलब क्या हो जाएगा, फैलना, क्योंकि आपका पूरा पार्ट क्या रहता है। समझ में बात नहीं, क्लियर बात ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपका जो कार्डियक साइकिल है, उसमें हार्ट का एक बार में क्या होगा, एक पार्ट क्या होगा, पहले सिकुड़ेगा, फिर क्या होगा, फैलेगा। तो ठीक उसी प्रकार, यानी आपके हार्ट में, कार्डियक साइकिल में, एक बार आपका हार्ट क्या होगा, सिकुड़ेगा, फिर क्या होगा, फैलेगा। तो इन दोनों को मिलाकर, इन दोनों को मिलाकर क्या बनता है, कार्डियक साइकिल। तो कार्डियक साइकिल क्या है, जैसे कार्डियक साइकिल एक कॉम्बिनेशन है किसका, हार्ट के सिस्टोल एंड डायस्टोल। कमाल सी बात है नहीं भाई, कार्डियक साइकिल क्या है, हार्ट के सिस्टोल और डायस्टोल का क्या है, कॉम्बिनेशन है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, कार्डियक साइकिल कहते हैं। क्लियर हो गई बात, कोई दिक्कत नहीं है ना। आप ध्यान दो, अब बात ये पड़ती है कि आपका जो हार्ट है, आपका जो हार्ट है, वह एक मिनट में 72 से 75 बार क्या करता है, धड़कता है। ठीक है। एवरेज टाइम अगर निकालेंगे कि आपके हार्ट का जो हार्ट बीट है, या कार्डियक साइकिल या हृदय स्पंदन है, वह एक मतलब एक जो हृदय स्पंदन वो कितने समय में पूरा होता है, 0.8%, मतलब 0.8 सेकेंड, 0.8 सेकेंड। यानी आपका हार्ट जो है वह 1 सेकेंड से भी कम समय लगता है धड़कने में। और ये तो सामान्य सी बात बता रहे हैं। अगर पता चला कि हार्ट वर्क कर रहे हैं या सिचुएशन अलग हो गई, तो स्पंदन पता चला कि 0.8 की जगह 0.6 भी हो सकता है। समझ बात ही नहीं है, अरे ना, क्योंकि भैया जितना आप हार्ड वर्क करेंगे, जितना सिचुएशन बदलेगी, आपका हो सकता है कि हृदय स्पंदन की दर भी क्या हो जाए, बढ़ जाए। तो एक मिनट में जो 72 बार 75 बार हो रहा है,
वो 70 कर सकते हैं कि आगे 80, 85, 90 भी जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं इसमें। तो कहने का मतलब यह है कि आपका जो कार्डियक साइकिल का जो टाइम है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। लेकिन नॉर्मली जो हार्ट बीट करता है वो 0.8 सेकंड में बीट करता है, जिसको हम लोग कहते हैं कि भैया इतने समय में एक कार्डियक साइकिल क्या होती है, कंप्लीट हो जाती है, या एक हार्ट बीट क्या होती है, कंप्लीट हो जाती है। क्लियर कोई बात? अब ध्यान दीजिए, यानी आपका जो कार्डियक साइकिल है उसमें एक पार्ट है आर्टरियम, दूसरा है वेंट्रिकल। तो क्या दोनों साथ में धड़केंगे? नहीं, ऐसा नहीं होता। आपको जो हमने दिखाया था प्रोजेक्टर में, तो आपने देखा था उस समय कि पहले आर्टरियम वाला पार्ट क्या होता है, धड़कता है, उसके बाद वेंट्रिकल वाला। और हमने जब आपको कार्डियक कंडक्शन सिस्टम बताया था तो हमने बताया था कि भाई ऐसा ही नोड होता है कहां पर, आपके राइट आर्टरियम में। पहले यह एनर्जी प्रोड्यूस करता है, फिर जिससे क्या होता है पूरा आर्टरियम वाला पार्ट क्या होता है, धड़क जाता है। उसके बाद कहां जाता है, आपका वेंट्रिकल में जाता है, फिर वेंट्रिकल से बंडल आप इसमें पुर्किंजे फाइबर में, तब जाकर ये आपका नीचे वाला भाग यानी वेंट्रिकल वाला पार्ट क्या होता है, धड़कता है। तो कहने का मतलब दोनों का जो कंट्रैक्शन है, दोनों में जो सिस्टोल और डायस्टोल की प्रक्रिया है वो एक साथ नहीं होती है, अलग अलग समय पर होती है। क्लियर? लेकिन समय कितने में कंप्लीट होती है, कंप्लीट कितने समय होती है, 0.8 सेकेंड। ठीक है बात? तो याद रखना सबसे पहले क्या होगा, देखो सबसे पहले अभी हम बस बता रहे हैं ऊपर ऊपर, सबसे पहले क्या होगा, आपका आर्टरियम जो होगा ना वो भैया रिलैक्स स्टेट में रहेगा। किस स्टेट में रहेगा, रिलैक्स। रिलैक्स में रहेगा मतलब वो कौन सी स्टेज में है, डायस्टोल स्टेज में। कोई दिक्कत? भैया आपका जो आपका ये है आर्टरियम है वो पहले डायस्टोल स्टेज में रहेगा, यानी रिलैक्स रहेगा। तो जब रिलैक्स रहेगा, ध्यान सुना बात को, जब रिलैक्स रहेगा तो क्या होगा, जब आपका आर्टरियम रिलैक्स रहेगा तो क्या होगा, जब आर्टरियम रिलैक्स रहेगा तो ये होगा कि आपका जो राइट मतलब कि सुपीरियर और इंफीरियर वेना कावा है, ये धीरे धीरे ब्लड को क्या करेगा आपके भैया, राइट आर्टरियम में क्या करेगा, फिल करेगा। लोगे बात? जब किस अवस्था में है, डायस्टोल में है, कौन, आर्टरियम। इसमें क्या होगा, ब्लड फिल होगा किससे, सुपीरियर और इंफीरियर वेना कावा से। फिल हो गया किस पार्ट में, राइट आर्टरियम में। और लेफ्ट आर्टरियम में क्या होगा, यहाँ पर कौन ब्लड फिल करेगा भैया, आप याद करो, पल्मोनरी वेन। कौन, पल्मोनरी वेन। 4 पल्मोनरी वेन होती हैं जो धीरे धीरे क्या करेंगे, ब्लड को कहां फिल करेंगे भैया, लेफ्ट आर्टरियम में। यहाँ पर राइट आर्टरियम कौन फिल कर रहा है, सुपीरियर इंफीरियर वेना कावा, और लेफ्ट में कौन फिल करेगा, पल्मोनरी वेन। यह दोनों की फीलिंग एक साथ होगी और आराम से होगी। क्या होगी, आराम से होगी, कोई जल्दी नहीं है। क्यों, क्योंकि जो वेन है, वेन में ब्लड का फ्लो बहुत धीरे धीरे होता है, बहुत तेज नहीं होता है, बहुत स्पीड में नहीं होता है, क्योंकि इसके लिए कोई प्रेशर नहीं है। समझिए बात है, आराम से धीरे धीरे ब्लड क्या होता है, आता रहता है। तो ब्लड दोनों में फील होगा एट द सेम टाइम, एक साथ फील होगा, यानी दोनों क्या है, डायस्टोल में। और जैसे ही डायस्टोल खत्म होगा, मतलब ब्लड फील हो गया, तुरंत ये वाला पार्ट क्या होगा, ऐसे धड़के, धड़का, धड़का मतलब क्या हो गया, डायस्टोल था तो क्या हो गया, सिस्टोल हो गया ही नहीं हो गया। अब जैसे ये वाला पार्ट ऐसे क्या हो, धड़का, तो यहाँ पर क्या था, ट्राइकस्पिक वाल्व था, यहाँ पर क्या था, बाइकस्पिक वाल्व था। ये दोनों वाल्व ओपन हुए, ओपन हो गए तो ब्लड कहाँ आ गया, राइट लेफ्ट, राइट एंड लेफ्ट। अब वेंट्रिकल में आ गया नहीं आ गया। और ये जो कपाट जब खुलेंगे, ध्यान सुना, जब यहाँ पे ये ऐसे पंप किया, सिकुड़ा तो ब्लड कहाँ आ गया, वेंट्रिकल में। तो ये कपाट क्या हो गए, खुल गए, खुल गए। खुलने के बाद बंद भी तो होंगे, नहीं बंद होंगे, बंद होंगे ना। तो जैसे ही खुलने के बाद बंद होगा कौन, कपाट, तुरंत एक साउंड प्रोड्यूस होगी, उसका नाम होगा लब। ये वाला लब, समझला? अब इधर ध्यान दे, ए भैया लब ना रही दादा। तो क्या हुआ, सबसे पहले क्या हुआ कि यह आपका आर्टरियम जो था क्या था, किस कंडीशन था, डायस्टोल कंडीशन में था। ठीक है, इसमें डायस्टोल कंडीशन में क्या, ब्लड क्या हो रहा था, फिल हो रहा था। और जैसे ही ब्लड फिल हुआ, ध्यान देना बात को, जैसे ब्लड क्या हुआ, फिल हुआ, तो फिल होने के बाद ये क्या होगा, ऐसे सिस्टोल करेगा। ठीक है, और जब सिस्टोल करेगा तो दोनों कपाट क्या हो जाएंगे, खुल जाएंगे, दोनों वाल्व क्या हो जाएंगे, खुल जाएंगे। ब्लड कहाँ जाएगा, वेंट्रिकल में, और आने के बाद ब्लड ही प्रेशर लगाएगा, जिससे दोनों वाल्व क्या हो जाएगा, बंद हो जाएंगे। और जैसे बंद हो गए क्या साउंड आएगी भैया, लब। हो गई बात, कोई दिक्कत नहीं ना। अब ध्यान दो,
तो जब सिस्टोल हुआ किसका, आर्टियम का, तो उस समय वेंट्रिकल किस कंडीशन में है, डायस्टोल कंडीशन में है, क्योंकि भैया डायस्टोल था तभी तो ब्लड भरा कि नहीं भरा, समझ में आई बात। और जैसे ही ब्लड इसमें भरेगा, इसके बाद अब वेंट्रिकल डायस्टोल में था तो ब्लड भरा, अब वेंट्रिकल भी क्या होगा, सिस्टोल हो जाएगा। और जैसे ही सिस्टोल होगा तो दोनों वेंट्रिकल एक साथ सिस्टोल होंगे, तो इधर का जो ब्लड था वो चला जाएगा पल्मोनरी आर्टरी में, और इधर का ब्लड कहां चला जाएगा, एरोटा में। तो दोनों कंडीशन क्या होगा, एक साथ। तो ये सिस्टोल हुआ, ब्लड क्या हो गया, फ्लो हो गया। अब बताओ पल्मोनरी आर्टरी में कोई वाल्व होता है, क्या नाम है, पल्मोनरी वाल्व। पल्मोनरी आर्टरी में कौन सा वाल्व होता है, पल्मोनरी वाल्व। और एरोटा में कौन होता है, एरोटिक वाल्व। और दोनों का स्ट्रक्चर जो होता है वह अर्धचंद्राकार होता है, इसलिए दोनों को क्या कहते हैं, सेमी लूनर वाल्व। तो भैया वह वाल्व भी तो ओपन होगा, नहीं ओपन होगा, ओपन होगा ना। और ओपन होने के बाद क्या होगा, तो ध्यान से, ओपन होने के बाद बंद भी होगा ना। तो जब बंद होगा तो फिर साउंड प्रोड्यूस होगा, उसका नाम क्या होगा, डब। शांत हो, ध्यान सुनो। तो एक बार पहले आर्टियम था, एक बार पहले क्या था, आर्टियम था। यह किस कंडीशन में था, डायस्टोल। ब्लड क्या हुआ, फिल हुआ, वह नहीं हुआ। तो फिल होने के बाद फिर क्या हुआ, इसमें सिकुड़ा यानी सिस्टोल हुआ। तो क्या हुआ, दोनों वाल्व क्या हो गए, ओपन हो गए, ब्लड कहाँ आ गया, आपके वेंट्रिकल में। ये दोनों का पार्ट फिर क्या हो गए, बंद हो गए। और जैसे ही बंद हुए क्या प्रोड्यूस हुआ, साउंड। क्या नाम था, लब। फिर इसमें अब फिर जब हो रहा था तो ये किस कंडीशन था, डायस्टोल। फिर क्या हुआ, सिस्टोल। तो ब्लड कहाँ गया, एरोटा में गया, और कहाँ गया, पल्मोनरी आर्टरी में। उसमें भी वाल्व है, तो वह वाल्व भी क्या हुआ, ओपन हुआ। फिर क्या हुआ, क्लोज हुआ, उसे साउंड क्या प्रोड्यूस हुआ, डब। इसलिए जब हार्ट में आप हार्ट बीट सुनते हो, साउंड सुनते हो, जैसे ही स्टेथोस्कोप लगाते हो आपको सुनाई देता है लब डब लब डब लब डब। समझ में आई बात नहीं, जो डॉक्टर लगाता ना अल्लाह, जैसे ही लगाएंगे वो तुरंत सुनाई देगा लब डब लब डब लब। वो आपको पहली बार थोड़ा सा समझ नहीं आएगा। नहीं, आपने कभी बंद रूम में, बंद कमरे में, या अकेले कभी घर पर बैठे हो, सोए हो आप ऐसे पेट की बगल, और एकदम पूरा शांत रहे माहौल, आपको सुना, खुदा आप सुना देता है, सुना देता है ना। कभी ध्यान दिया कि नहीं ध्यान दिया तो कोई बात नहीं, यहाँ जाना, घर बंद करके शांत होकर सोना। देखो कुछ देर बाद जैसे पूरा साउंड शांत होगा ना, सुना देना शुरू करेगा हार्ट की आवाज, है ना। हाँ, तो ये साउंड वापस सुना देता है, कौन, लब एंड डब। ये शांत। तो ये बात समझ में आ गई कि यह जो साउंड था, यह साउंड किससे आया भैया, ट्राई और बाइस्फीरिक वाल्व की वजह से। ये बात नहीं, इन्हीं दोनों को ऐसे आया। और यह किसकी वजह से आया, सेमी लूनर वाल्व की वजह से। कोई दिक्कत, बोले जल्दी, समझ में आई बात नहीं है। तो इन्हीं को हम मिलाकर कहते हैं कार्डियक साइकिल। क्लियर, समझ में आई बात नहीं है। अब कौन कितने समय में धड़कता है ये आगे हम बताएंगे। क्लियर हुआ, पूरा धड़कन कितने समय में होगा, 0.8 सेकंड में होगा। क्या हो रहा है भैया, 0.8 सेकंड में क्या हो रहा है, डायस्टोल हो रहा है, और क्या हो रहा है, सिस्टोल। देखो रियलिटी में हो तो दोनों रहा है, लेकिन हम इसको क्या करेंगे, आधा आधा पार्ट डिवाइड करेंगे, यानी 0.8 सेकंड में इसको भी मानेंगे, ठीक है, और 0.8 सेकंड में इसको भी मानेंगे। भाई जितना समय इसको मिल रहा है उतना समय इसको भी मिल रहा है, या हम कहते हैं कि दोनों को मिलाकर उतना ही समय मिल रहा है। क्लियर हो गई बात। तो पूरा टोटल समय कितना है, 0.8 सेकंड। तो होता क्या है, जो आर्टियम है इसका जो सिस्टोल होता है वो होता है 0.1 सेकंड। आर्टियम का जो सिस्टोल होता है कितने समय में होता है, 0.4 सेकंड में होता है। तो 0.1 सेकंड में होता है। तो इसका डायस्टोल कितने समय के लिए हुआ, 0.8 में से कितना घटा है, 0.1, कितना बचा, 0.7 सेकंड बचा। तो दिक्कत, ये पूरा टाइम कितना हो गया, 0.8 सेकंड। यानी अगर आर्टियम को 0.8 सेकंड मिला है, उसमें से क्या हुआ भैया कि आपका यह जो आपका उसमें जो टाइम है सिस्टोल का वो कितना है, 0.1 सेकंड, और डायस्टोल कितना है, 0.7 सेकंड। क्लियर हो गई बात। अब ध्यान दो, यहाँ पर अगर इतना समय मिल रहा है, अगर इतना समय मिल रहा है, तो आप इस बात को समझिए कि यहां पर क्या हुआ, पहले आर्टियम था, ये 0.1 सेकंड में क्या हुआ, ऐसे सिकुड़ा, और ब्लड कहां आ गया, आपके वेंट्रिकल में। तो 0.7 सेकंड के लिए क्या किया, आराम किया, यानी कि कंडीशन में था, हुआ डायस्टोल में था।
0.1 सेकंड में क्या हुआ है, सिकुड़ा, तो बाकी समय किसमें था, डायस्टोल में था। कितने समय के लिए, 0.7 सेकंड। क्लियर हो गई बात। अब देखो 0.8 सेकंड वेंट्रिकल को भी मिल रहा है, तो वेंट्रिकल में क्या होगा, ध्यान दो कि यहां पर भी क्या होगा, डायस्टोल करेगा, क्या करेगा, डायस्टोल करेगा। तो जब डायस्टोल करेगा, ध्यान समझो पहले, तो जब ये सिकुड़ा था यानी सिस्टोल था, यह वेंट्रिकल किस फेज में था, डायस्टोल में था कि नहीं था, ये किस फेज में था, डायस्टोल में था। और जैसे ब्लड इसमें फिल हुआ तो किस केस में जाएगा, सिस्टोल में जाएगा। तो सिस्टोल इसका कितने समय के लिए होता है भैया, 0.3 सेकेंड, कितने सेकंड के लिए होगा, 0.3 सेकंड के लिए होगा। और जब 0.3 सेकंड के लिए क्या करेगा, सिस्टोल करेगा, तो डायस्टोल कितने समय के लिए होगा, 0.5 सेकंड के लिए। टोटल कितना टाइम लगेगा, 0.8 सेकंड। कोई दिक्कत, यानी आपका वेंट्रिकल जो है इसमें 0.3 सेकंड के लिए क्या है, सिस्टोल है, और 0.5 सेकंड के लिए क्या है, डायस्टोल है। यानी कहने का मतलब यह है कि जो वेंट्रिकल है इसका सिस्टोल टाइम जो है वो ज्यादा है किसकी अपेक्षा, आरटीएम। क्लियर हुआ। और इसका रिलैक्स टाइम क्या है, ज्यादा है किसके अपेक्षा, वेंट्रिकल के अपेक्षा। समझ में बात नहीं, क्लियर हुआ इतना। अब ध्यान दो, तो यहां पर कुल मिलाकर 0.3 सेकंड यहां पर सिस्टोल हो रहा है और 0.1 सेकंड यहां पर सिस्टोल हो रहा है। तो रियलिटी ये है कि 0.3 प्लस 0.1 सेकंड जब आप क्या करोगे, काउंट करोगे, ऐड करोगे, तो पता चलेगा 0.4 सेकंड क्या हो रहा है भैया, सिस्टोल हो रहा है। पूरे हार्ट का सिस्टोल हो रहा है। तो 0.8 सेकंड हार्ट क्या कर रहा है, रिलैक्स ही तो कर रहा है ना। समझ में बात नहीं, क्लियर हुआ। तो इस तरीके से आपको समझ में आ गया होगा कि कितना कौन समय लेता है, कौन सा पार्ट कितना समय लेता है, कौन कब सिस्टोल करता है कितने समय में, कौन कब क्या करता है, डायस्टोल करता है। क्लियर हो गई बात नहीं होगी, कोई दिक्कत इसमें। और कितने साउंड प्रोड्यूस होते हैं, 2, कौन, लब और डब। लब का प्रोड्यूस होता है जब आपके हार्ट का ट्राई और बाइस्फीक क्या होता है, बंद होता है, क्लोज की ओपन होता है, हाँ, क्लोज होने पर क्या होता है, प्रोड्यूस होता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, लब। और दूसरा कौन होता है भैया, डब। ये कब होता है, जब सेमी लूना वाल्व क्या हो गया, ओपन होगा, क्लोज होगा, तो क्या होगा आपका, डब। ठीक है, समझ में इतने बात। तो ये पूरा क्या था आपका, 2 इसमें टॉपिक खत्म हो गया। एक टॉपिक खत्म हुआ आपका कार्डियक साइकिल, और दूसरा खत्म हुआ क्या, कार्डियक का साउंड या हार्ट साउंड। क्लियर। तो हार्ट